स्वागत है आप सभी लोग का एक नए वीडियो में। आप बहुत दिनों बाद वीडियो अपलोड कर रहा हूँ और देख सकते हो कुछ चेंजेस भी हो गए। एक्चुअली नए घर में शिफ्ट होने के बाद से बहुत बड़ा गैप हो गया, तो आज हम एक और नए प्रोडक्ट का रिव्यू करने जा रहे हैं, जो कि है ये एंटी स्पोर्ट्स का मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड। और ये बजट सेगमेंट में इतना इतना मस्त पावरफुल कीबोर्ड है। 26 की एंटी घोस्टिंग के साथ विद ऑटोम्यू रेड स्विचेस, देख सकते हो। रेड स्विचेस के साथ बजट में आने वाला ये कीबोर्ड है। इसमें 16 डिफरेंट लाइटिंग्स मोड है विद विंडोज लॉक बटन, मल्टीमीडिया फंक्शन बटन्स। और ये कीबोर्ड अराउंड आपको 2000 जितना ऑनलाइन मिल जाएगा, लेकिन आप अगर ऑफलाइन स्टोर से लेते हो तो आपको अराउंड 1400 तक ये कीबोर्ड मिलेगा। और ये कीबोर्ड का स्पेशलिटी है इसके की कैप्स। 26 की एंटी घोस्टिंग है और इसके की कैप में भी ट्रांसपेरेंसी है। लाइट इसके कीज में आएगी, मतलब रात को टाइप करोगे तो भी कोई दिक्कत होगा नहीं। टाइपिंग करने के लिए, गेम खेलने के लिए रात को भी दिक्कत नहीं होगा। अगर अंधेरा होगा रूम में तो भी दिक्कत नहीं होगा। बहुत ही बजट और अराउंड 450 ग्राम्स का ये कीबोर्ड है, मतलब लाइट वेट कीबोर्ड है विद ऑटोम्यू रेड स्विचेस। अभी रेड स्विचेस आ रही है प्राइस पॉइंट में, और क्या चाहिए। और 16 डिफरेंट बैकलाइट मोड है इसमें, जो कि इसका सॉफ्टवेयर है उससे भी कंट्रोल कर सकते हो, और इसके फंक्शन की से भी लाइट चेंजेस कर सकते हो। तो अगर ये कीबोर्ड आपको अच्छा लगा हो, पसंद आया और लेना हो, तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया होगा, तो ज़रूर जाके विजिट करना। बहुत ही बजट कीबोर्ड है ये सेगमेंट के लिए, और फुल साइज कीबोर्ड है ये प्राइस पॉइंट में। विद नम पैड आएगा ये कीबोर्ड। नम पैड आज के तारीख में 1400 में बहुत ही मुश्किल है। 60% वाला कीबोर्ड 1400-1500 में मिलता है, रेड स्विच वाला। प्लीज़ चेकआउट अगर किसको गेमिंग में इंटरेस्ट हो और बजट सेगमेंट में अगर मैकेनिकल कीबोर्ड देख रहे होगे, वो भी रेड स्विचेस वाला, तो प्लीज़ ज़रूर जाके विजिट कीजिए ये कीबोर्ड। और होप सो अच्छा लगे तो ले भी लीजिए। होप सो वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।